बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज झड़ वर्षा भय ऑरेंज अलर्ट घूर्णिबलय प्रभाव आज उत्तर ओडिशा रे घड़घड़ी सहित कुआपथर वर्षा संभावना 4 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग तेज आसंता 3 दिन को सावधान जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन केउं सब जिला कौन रही पाणीपाग को नहीं संपूर्ण तथ्य ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुवा ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तबा बेल आइकन को बजि रखतांतो तबे ओडिशा पर सृष्टि होइछे घूर्णिबलय यह प्रभाव रे उत्तर ओडिशा रे घड़घड़ी सहित कुआपथर वर्षा होई पारे एथिबे 4 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र आकलन अनुसार आज केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर और सुंदरगढ़ विभिन्न स्थान में झड़ वर्षार आशंका रही यही सब स्थान में 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहीपे केवल 4 जिला नुहे उपकूल और दक्षिण ओडिशार एकाधिक जिला जहाँकि एकाधिक स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा होईपारे भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल पुरी खोर्धा गंजाम नयगढ़ गजपति कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी और बौद्धर विभिन्न स्थान में झड़ वर्षा होईपारे बोली पूर्वानुमान रही सेहीपरि आसंता काली परदिन प्रबल वर्षा होईपारे उत्तर ओडिशार किछि स्थान में वर्षा आशंका रही सोया परिवेश और जलवायु केन्द्र निर्देशक डॉक्टर शरत साहू कहते कालबैशाखी प्रभाव में आज और आसंता काली एवं परदिन किछि स्थान में वर्षा होईपारे उपकूल ओडिशा और उत्तर ओडिशार विभिन्न स्थान में वर्षा होईपारे जहाँकि आसंता 3 दिन पर्यंत सावधान रहिबाकु कुहाଯାଇଛି तेबे बड़ धरणर विस्तृत अंचल में वर्षा होबार संभावना रही गतकाली सोनपुर दिन तापमात्रा सर्वाधिक 37.7 डिग्री सेल्सियस रही टिटलागढ़ में 37.6 संबलपुर और बलांगीर में 36.4 झारसुगुड़ा में 36.2 नवरंगपुर में 36 डिग्री रही तेज पुणी कमिब तापमात्रा आज 3 दिन प्रबल वर्षा कमिब तापमात्रा घूर्णिबलय प्रभाव में आसंता 3 दिन वर्षा संभावना ओडिशा उपरे सक्रिय थिबा घूर्णिबलय प्रभाव में वर्षा हेबो राज्यर विभिन्न जिले में आसंता काली बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेबो आज मध्य किछि जिले में वर्षा हेबा नै सतर्क सूचना जारी कर जाइछे तेबे 4 जिला सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज और बालेश्वर जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग।